سيدنا مولانا محمد المصطفى وعلى اله وصحبه وسلم الصفا. اما بعد، الحمد لله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا ايها الملأ ايكم ياتيني بعرشها قبل ان ياتوني المسلمين. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. فقد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه رضي الله عنه: ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك وصحبك يا حبيب الله. الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك وصحبك يا حبيب الله. مضمون آپ سبھی حضرات کو معلوم ہے، ٹاپک یو نو آلریڈی دیٹ وی آر ڈسکسنگ دا میٹر دیٹ دا پیپل دے آر ان دا گریو، کین دے ہیلپ اور ناٹ، اور یو کین یو سیک ہیلپ آن دیم اور ناٹ. آپ ان سے مدد مانگ سکتے کہ نہیں مانگ سکتے؟ اگر مانگ سکتے ہو کیا وہ مدد کر بھی سکتے ہو؟ اس بارے میں میں آپ حضرات کے سامنے مختلف احادیث پیش کر رہا تھا، اس میں سے ایک حدیث، دو حدیثیں آج آپ کو میں ابن ماجہ کو سنانے لگا ہوں، اور ان شاء اللہ پھر اس کے بعد اور یہ اللہ کی مدد کے حوالے سے چند جملے عرض کروں گا. یہ میرے پاس جو حدیث ہے، یہ حضرت اوس بن اوس، حضرت اوس بن ابی اوس رضی اللہ تعالیٰ سے یہ روایت ہے، ابن ماجہ کی حدیث ہے، اور حدیث نمبر 1636 ہے، 1636 یہ حدیث نمبر ہے. حضرت اوس بن ابی اوس رضی اللہ تعالیٰ یہ روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان من افضل ایامکم یوم الجمعہ فیہ خلق آدم وفیہ نفخۃ وفیہ ساعۃ فافضل علی من الصلاۃ فیہ فان صلاتکم معروضۃ علی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے دنوں میں افضل دن جمعہ کا دن ہے، اس میں حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا تھا، اسی میں نفخہ یعنی کو خون کو پھونکا جائے گا، اور اسی میں دوبارہ جو انسانوں کو اٹھایا جائے گا، یعنی قیامت اسی دن آئے گی. فاکثروا علی من الصلاۃ فیہ، اس لیے تم جمعے کے دن مجھ پر کثرت کے ساتھ صلاۃ پڑھا کرو، درود پڑھا کرو. فإن صلاتکم معروضۃ علی، تمہاری جو درود ہے، تمہارا جو درود ہے وہ مجھ پر پیش کیا جاتا ہے. فقال رجل، تو ایک شخص عرض کرنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیف تعرض صلاتنا علیک وقد ارمتا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتائیں، جس وقت آپ اس دنیا سے چلے جائیں گے تو پھر آپ پر ہمارا درود و سلام کس طرح پیش کیا جائے گا؟ یعنی آپ تو اس دنیا سے چلے گئے ہوں گے، یعنی عام لوگ جس طرح کہتے ہیں کہ بندہ مر جائے تو اس کو کیا پتہ چلتا ہے. اب صحابی جو ہے یہ تاریخ کی طرف سے سوال پوچھتا ہے، کہ جس طرح عام لوگوں کا خیال ہے کہ بندہ قبر میں گیا تو بس فارغ ہو گیا، جس طرح کہ اس دور کے بدعقیدہ لوگ جنہوں نے یہ بات لکھی کہ نبی مٹی میں مل کر مٹی ہو گیا، نبی ختم ہو گیا، تو اب وہ صحابی یہ سوال کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ ہمیں بتائیں کہ جس وقت آپ اس دنیا سے چلے جائیں گے تو پھر ہمارا جو درود ہے وہ آپ پر پیش کرنے کا کیا مطلب ہوگا؟ زندہ بندہ ہوتا ہے وہ سنتا ہے، سلام پیش کیا جائے تو سلام کا جواب دیتا ہے، جب آپ زندہ ہی نہیں ہوں گے، اس دنیا سے ہی چلے گئے ہوں گے، تو پھر آپ پر ہمارا سلام، درود و سلام پیش کرنے کا کیا مطلب ہوگا؟ کبھی یہ حدیث ہے ابن ماجہ ہے، صحیح جو 6 کتابیں ان میں یہ چھٹی کتاب ہے، 6 صحیح بکس ان میں یہ ہے. اب لوگوں کو اگر اپنے عقائد کی کتابوں کا پتہ ہی نہیں ہے اور دلائل ان کے سامنے لکھے ہوئے حدیث کی زبان میں موجود ہیں، اگر ان کو ایک بندہ عالم کہلا کر اگر یہ کہے کہ نبی بھی مٹی میں مل کر مٹی ہو جاتا ہے، تو اس نے یہ حدیث تو نہیں پڑھی ہوئی نا. اگر یہ حدیث پڑھی ہو، آپ دیکھیں سرکار کیا فرماتے ہیں. سرکار فرمایا ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اعشاب الانبیاء، کہ اللہ تعالیٰ نے یہ زمین پر حرام کیا ہے کہ وہ نبیوں کے جسموں کو کھائے. ایک حدیث. دوسری حدیث یہ ہے کہ حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں، اور ابن ماجہ کی یہ حدیث ہے.
कहते हैं قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اكثر الصلاة علي يوم الجمعة कि मुझ पर जुम्मे के दिन ज़्यादा दुरूद पड़ा करो فإنه مشهود इसलिए कि यौमे मशहूद है ये تشهد الملائكة मशहूद का क्या मतलब है इस दिन ملائكة फरिश्ते हाजिर होते हैं फरिश्ते आते हैं وإن أحدا لن يصلي علي إلا عُدَّت علي صلاته حتى يفرغ منها कोई भी ऐसा शख्स नहीं है जो मुझ पर दरूद पढ़े और उसका दरूद मुझ तक ना पहुँचाया जाए हत्ता कि वो जब तक वो दरूद पढ़ता रहता है जब तक भी दरूद पढ़ता रहता है उसका दरूद मुझ पर पेश किया जाए। قال قلت اب حضرت ابو الدرداء कहते हैं मैंने कहा وبعد الموت मौत अल्लाह का क्लियर है क्या मौत के बाद भी सरकार ने फरमाया وبعد الموت मौत के बाद भी इब्ने माजा सही है किताब अब इसमें तो किसी की जो कोई इमाम नहीं है ना उसके अंदर वो फरमाते हैं सरकार फरमा रहे बादल मौत हाँ मौत के बाद भी मुझ पर सलाम पेश किया जाता है दुरूद पेश किया जाता है इन्नल्लाहा हर्रम अलल अर्द अन ताकुला सादल अंबिया जो मैंने भी कहा था कि अल्लाह ताला ने ज़मीन पर हराम किया है कि वो नबियों के जिस्मों को खाए अगली बात इसमें एक एक्स्ट्रा भी सरकार ने फरमाई फनबीउल्लाहि हय्युन युरज़कु के याद रखो जो अल्लाह के नबी हैं वो जिंदा होते अब ये इस हय्युन का लफ्ज़ तो किसी ने जाकर जो हय्युन का जाम हर बंदा बताएगा कि फनबीउल्लाहि हय्युन के नबी अल्लाह का जो नबी होता है वो जिंदा होता है अभी किस वक्त की बात करें पहले सरकार ने फरमाया वबादन मौत हाँ अगर तुम दुरूद मुझ पर मेरी मौत के बाद भी पढ़ोगे ना तो मेरा जिस्म सलामत होगा और तुम्हें बताता हूँ सिर्फ मेरा ही नहीं अल्लाह का हर नबी जो है ना वो जिंदा युरज़क और उसको रिज़्क भी दिया जाता है उसको रिस्क भी दिया जाता है मतलब तो बंदा सवाल करेगा जो बंदा जिंदा उसको खाने पीने की जरूरत पड़ती है तो सरकार फरमा रहे कि हाँ वो जिंदा भी है और उनको रिस्क भी दिया जाता है और यहाँ पर एक बात जो इन दो हदीसों में आई है वो ये है कि दोनों जगहों पर सरकार ने फरमाया मारूज़त अलैया उरिदत अलैया मुझ पर पेश किया जाता है यानी फरिश्ते पेश करते हैं अब अल्लाह कहता है फिर इसका मतलब या रसूल अल्लाह जो कहते रहते हो सरकार खुद तो नहीं ना सुनते यहाँ से जो दुरूद पढ़ते हो तो फरिश्ते ले जाके सरकार को सुनाते हैं भाई फरिश्ते सुनाते हैं या सरकार को सुनते हैं इसका फैसला तो बाद में करते हैं पर इतनी तो बात तो समझ में आ गई कि मिट्टी में मिलकर मिट्टी नहीं लगी ये तो अकीदा तुम्हारा गलत साबित हो गया तुम कहते हो कि नबी तो फिनिश हो गया नबी तो खत्म हो गया क्या कहे हो कब्र पे लेने के लिए कब्रों पे तो वो मिट्टी में मिलकर मिट्टी हो गए होंगे तुम्हें क्या नफा दे सकते हैं सरकार फरमाते हैं हदीस है सही इब्ने माजा की सरकार फरमाते हैं फनबीउल्लाहि हय्युन युरज़कु जो अल्लाह के नबी होते हैं वो जिंदा होते हैं हाँ तुमने कोई मिर्ज़े जैसा अगर नबी बना लिया हो तो उसका बेड़ा गर्क नहीं हो गया होगा वो मिट्टी में मिलकर मिट्टी हुआ था झूठे नबी जो झूठी नबूवत जो झूठा दावा करते हैं वो जो है वो मिट्टी में मिलकर मिट्टी होते हैं जो अल्लाह के नबी होते हैं वो जिंदा बात समझ आई टुडे वी आर डिस्कसिंग द मैटर दैट द प्रॉफिट्स दे आर इन द ग्रेव्स आर दे अलाइव और नॉट कैन दे लिसन टू अस और नॉट कैन दे हेल्प अस और नॉट सो द बेसिक पॉइंट आर दे अलाइव और नॉट So you can see and you can show other people these two ahadiths of Ibn Majah, six Sahih books, number six, Ibn Majah number six. In this book, hadith number is 1636. In this hadith and 1637, both are saying that prophets are alive. Wow. In their grave, they are alive. ये बात. अब जब ये सवाल पैदा हुआ. कि क्या उन पर पेश किया जाता है तो वो सुनते हैं या वैसे भी सुन सकते हैं समझ आ रही है बात ये बंदा ये कहता है कि हदीस कह रही है कि पेश किया जाता है इसका मतलब है यहाँ से फरिश्ते दुरूद लेते हैं और सरकार को जाके पेश करते हैं तो सरकार को पता चलता है इसका जवाब पहला तो हम ये देंगे कि हम जो अमल करते हैं वो अल्लाह की बारगाह में फरिश्ते पेश करते हैं कि नहीं करते जो अमल हम करते हैं वो फरिश्ते अल्लाह की बारगाह में पेश करते हैं कि नहीं करते क्या फरिश्ते पेश करते हैं तो क्या अल्लाह को इससे पहले पता नहीं था ये फरिश्ते क्यों पेश करते हैं क्या फरिश्ते इसलिए पेश करते हैं ताकि बताया जाए ये फरिश्ते नौकर हैं
इसी तरह सरकार की बाधा के लिए रब ने फरिश्ते मुकर्रर किए ताकि फरिश्तों को भी ये पता चले, दुनिया को भी ये पता चले कि मेरे महबूब की शान क्या है। फरिश्तों का काम यह है कि मेरे महबूब की नौकरी करें। जिस तरह मेरी बारगाह में उन सारी कायनात के इंसानों के जो अमल पेश किए जाते हैं, इस तरह मेरे महबूब की बारगाह में उनकी बारगाह में जो सलाम पेश किए जाते हैं, पेश किए जाते हैं, वो पेश किए। मसलन आपने देखा होगा बहुत अफ ऐसे होता है, बहुत सारे साथी हैं कि मुला साहब से कोई बातचीत करना चाहते हैं तो किसी बुजुर्ग को कहते हैं आप के। क्यों? ताकि मुमकिन है मैं अगर बात करूं, मैं अदब का तकाजा पूरा ना कर सकूं, इसलिए किसी ऐसे बंदे को कहूं जो इनकी खिदमत में हाजिर रहता है, जिसको पता हो कि अपने पीर मुर्शिद से किस बात करनी है, उसको कहते हैं। कहा अब बहुत सारे लोग, एक आदमी लेट कर दुरूद पढ़ रहा है, अब लेट कर सरकार का नाम ले तो सरकार की बारगाह में इस तरह पेश हो जाए तो मज़ा नहीं आएगा। इसलिए कहा फरिश्तों दुरूद वो जैसे भी पढ़ रहा है, वो खड़ा होकर पढ़े, बैठ के पढ़े, लेट के पढ़े, चलते हुए पढ़े, जैसे भी पढ़े ना फरिश्तों तुम्हारी ये ड्यूटी है बड़े अदब के साथ, बड़े एहतराम के साथ, गुलामाना आजाना नौकरों वाली सूरत बनाकर सरकार की बात करना। उसके बाद अगर फिर भी ये सवाल रह जाए कि सरकार खुद सुन भी सकते हैं कि नहीं, उसके लिए ये जिन लोगों ने इनकार किया है ना उनके लिए शेख जलाउल अफहाम इब्ने कय्यम अल जौज़ी, इब्ने कय्यम जौज़ी की किताब है जो कि इब्ने तैमिया के शागिर्द, उन्होंने किताब लिखी है जलाउल अफहाम, उस पर इन्होंने जो अहादीस नकल की है उस हदीस का नंबर है 103, हदीस नंबर 103, पेज नंबर है इसका 74। रावी ने इसके हज़रत अबू दर्दा रज़ी अल्लाह अन्हु, वो कहते हैं قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اكثر الصلاه علي يوم الجمعه فانه يوم مشهود تشهد الملائكه ليس منا। अब ये जो इबारत है ना ये इन्होंने तबरानी की नकल की है। पहली जो दो मैंने आपको हदीसें सुनाई इब्ने माजा की है, इब्ने कय्यम अल जौज़ी जो हदीस पेश कर रहे हैं वो तबरानी की हदीस, उसके अल्फाज सुने तो आपको पता चलेगा सरकार क्या फरमा रहे हैं। सरकार फरमाते हैं लैस मिन अब्दी युसल्ली अलैया इल्ला बालगनी सौतुहु हैसु का, कि कोई ऐसा बंदा नहीं है जो मुझ पर दुरूद पड़े, कोई ऐसा बंदा नहीं है जो मुझ पर दुरूद पड़े, कहीं से भी पड़े उसकी आवाज मेरे कानों तक पहुंचे, मैं खुद सुनता हूं। अब मुझे कहने दो इन्नल्लाह व मलाइकातुहु युसल्लून अला नबी, जमीन वाले भी सरकार पर दुरूद पढ़ते हैं, अर्श वाले भी सरकार पर दुरूद पढ़ते हैं, सरकार फरमाते हैं कोई कहीं भी हो उसकी आवाज मैं खुद सुनता हूँ। इसका मतलब है अर्श से परे जो फरिश्ते बैठकर रब की बारगाह के फरिश्ते हैं वो जब सरकार पर दुरूद पढ़ते हैं सरकार सुनते हैं। अगर अर्श के परे की आवाज सरकार जमीन पर बैठकर सुन सकते हैं तो जमीन का फासला जमीन से कितना है? है ना बात? अब सरकार फौरन बाला गाली सोतू हूँ उसकी आवाज मुझे पहुंचती है, बाला गाली सोतू मुझे आवाज पहुंचती है सुखान जहां भी हो, और लिखने वाला जलाउल अफहाम, लिखने वाला इब्ने कय्यम जो इब्ने तैमिया का शागिर्द है जो इस बात का इनकार करता है, उसका अपना शागिर्द ये हदीस नकल कर रहा है और इस पर किसी किस्म की कोई जरा नहीं की, नहीं कहा कि यह हदीस ज़ईफ़ है, यह हदीस इसमें जनाब ये कमी ये कमजोरी नहीं, कोई इस पर जरा नहीं है, सिंपल हदीस पेश की है। नतीजा क्या निकलता है? नतीजा ये निकलता है कि हदीस की जुबान से भी वो ये मानते हैं कि सरकार की आवाज़ पहुँचती है, सरकार आवाज़ सुनते हैं, और कहीं से भी कोई पड़े है, कहीं से भी पढ़े सरकार को पता चलता है। कुल ना अब ये अबू दर्दा कहते हैं हम